बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे हिचकी के बारे में। इंग्लिश में हिचकी को संगल्ट या आई कप कहते हैं, या आई कफ भी कहते हैं। ये डायाफ्राम और इंटरकोस्टल पट्ठों यानी फेफड़ों के पट्ठों के गैर इरादी तौर पर सिकुड़ जाने से पैदा होता है। जैसे कि रोते हुए एकदम सांस बंद हो जाता है। आम तौर पर ये अक्सर लोगों के लिए ज़्यादा परेशान कौन नहीं होती है और ये ज़्यादा देर भी नहीं रहती है, लेकिन बाज़ औक़ात ये तवील अरसे तक भी जारी रह सकती है। हिचकी इंस्पिरेटरी कम्प्लेक्स और ग्लोटिस क्लोज़र कम्प्लेक्स के दरमियान डिसफंक्शन का नाम है। हिचकी के मरकज़ से सिग्नल वापस पर्दा शिकम यानी डायाफ्राम और आपकी पसलियों यानी इंटरकोस्टल मसल के दरमियान मौजूद पट्ठों तक जाते हैं, जिसकी वजह से इनमें झटके के साथ मरोड़ उठता है, फेफड़ों में हवा को खींचते हैं और ये अचानक सांस लेने से गले में आवाज़ की हड्डियों या ग्लोटिस के दरमियान खुलने वाले हिस्से को मजबूती से बंद कर देते हैं। इसके बंद होने से इसकी आवाज़ पैदा होती है, इसको हिचकी कहते हैं। हिचकी अगर एक माह से ज़्यादा हो जाए तो फिर परेशान होना चाहिए, अपने डॉक्टर तबीब या मुआलिज से रजू करना चाहिए। हिचकी में मुब्तला अफराद को अक्सर जस्टिस फ्लेक्स का मसला होता है, इसलिए इलाज में एंटी रिफ्लेक्स मेडिसन इस्तेमाल करनी चाहिए, यानी मैदे की मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए। इस सिलसिले में एलोपैथिक में बड़ी अच्छी मेडिसन है जो बहुत कारगर होती हैं। होम्योपैथिक में मैग्नीशिया फास्ट बहुत अच्छा काम करती है। ये तमाम अद्वियात लेने से पहले किसी मुआलिज तबीब से ज़रूर रब्ता करें, क्योंकि आम तौर पर 90% लोगों को घरेलू टोटकों से बेहतर होने के नतीजे मिलते हैं। अब हम बात करेंगे कि बग़ैर अद्वियात के हिचकी को कैसे रोका जा सकता है। सबसे पहले अगर मरीज़ को शुगर नहीं है यानी डायबिटीज़ नहीं है, तो आप चंद चीनी के दाने मरीज़ की ज़ुबान पर डालें, इसके चूसने से हिचकी रुक जाती है। एक और तरीका है, पानी का गिलास लें और आगे कमर को बैंड करके यानी झुक कर गिलास के दूसरी साइड से आप पानी पिएं, इससे भी हिचकी रुक जाती है। एक और तरीका है, एक साफ़ शॉपिंग बैग लें, इसमें ज़ोर से फूंक से हवा भरें और सांस रोक लें, इससे भी हिचकी रुक जाती है। एक और तरीका है, मुंह में पेंसिल दांतों में दबाकर गिलास से आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा पानी पिएं, इससे भी हिचकी रुक जाती है। अगर ये तमाम तरीके नाकाम हो जाएं तो किसी आदमी को अपने पीछे खड़ा करें, इसको कहें कि आपके नाक और होंठों को सख्ती के साथ दबाए ताकि आपकी ऑक्सीजन और हवा रुक जाए। इससे भी एक ज़ोर से झटका लगता है और हिचकी ख़त्म हो जाती है। अगर आपको इसमें दिक्कत पेश आती है तो हमारे माहिरीन हेल्थ की टीम आपकी रहनुमाई के लिए हर वक्त मुयस्सर है। और एक और बात, कभी भी इकट्ठी मेडिसन एक ही टाइम में ना लें, थोड़ा सा वक्फा देकर लें। खुसूसन एंटीबायोटिक गोलियां इकट्ठी लेने से इज्तनाब करें। थैंक यू वेरी मच। ये और भी शेयर करें ताकि और भी लोगों को इल्म हो सके। थैंक यू बहुत।